बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट माड़ी आसूची विश्वर सबुठारु बड़ बात्या घंटा को 257 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन सेपटे राज्यर 19 जिला को सतर्क सूचना भयंकर कालबैशाखी नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे आमे जानिबा तो ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे तो पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे चलित वर्षर सबुठारु बड़ बात्या पूर्व चाइना समुद्र दे स्थलभाग को मारी आसुचे। एही बात्या जापान रो दक्षिण पूर्व द्वीपपुंज गुड़िक प्रति विपद सृष्टि करिछि। एथिसहित चाइनार पूर्व उपकूल रे थिबा शहर गुड़िक प्रति मध्य बात्यार विपद बढ़िছে। एही सुपर टाइफोन हिनामोनर प्रभाव में वर्तमान समुद्र मध्य घंटा प्रति 257 किलोमीटर बा 160 माइल बेगरे पवन बहिबार लगिছে। यार झटका घंटा प्रति 195 माइल्स रही अमेरिका जॉइंट टाइफोन वार्निंग सेंटर पक्षर सूचना दी जाइए। तेबे हिनामोनर प्रभाव में समुद्र जुआर 50 फुट बा 15 मीटर उच्च को उठी पारे। एही सुपर टाइफोन प्रभाव में बहुथुआ पवन को देखि लोकमानक मनरे छानिया पशिचे। लोकंक छाती धड़धड़ होता बेले जापान मेट्रोलॉजिकल एजेंसी यहाको 2022 रो सबुठारु बड़ बात्यार आख्या देइछे। जदि एपरी अवस्था बात्या स्थलभाग में माड़ हुए ताले भयंकर क्षयक्षति होबार आशंका प्रकाश पाइछे। तेबे हांगकांग पानीपाग विभाग कहिछि जे टाइफोनटी जापान रो ओनावा ठारू 230 किलोमीटर दूर रे केंद्रीभूत होइथिला। यह पश्चिम दक्षिण पश्चिम दिगरे घंटा प्रति 22 किलोमीटर बेगरे यारुकौ द्वीपपुंज मुहां हेउछे। तेबे स्थलभाग केबे पहुंचबो से विषय कहा जायनी। अन्यपक्षे अमेरिका जॉइंट टाइफोन वार्निंग सेंटर कहिछि जे एही सुपर टाइफोन आगामी दिन में समस्या सृष्टि करि पारे। तथापि यार प्रभाव में पवनर घंटा प्रति बेग 200 किलोमीटर बा ता उपरे रहि पारे। तबे एही सूचना पर जापान सरकार बात्यार मुकाबला पई प्रस्तुति आरंभ कर दैछंती। लोकंकु सतर्क रहिबा पई मध्य कहा जायछे। यह स्थलभागर निकटवर्ती हेले उपकूलवासी को स्थानांतर करबाकु मध्य सरकार लक्ष्य रखिछंती। आ सेपटे ओडिशार पेचा छाड़ुनी लघुचाप सेप्टेम्बर आसुची 3 बात्या एपटे 19 जिले में भयंकर कालबैशाखी वर्षा संभावना। तेबे से सब जिला गुड़िक होउची पुरी, खोर्धा, नयगढ़, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, भद्रक, बालेश्वर, जाजपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, बौद्ध, कंधमाल, कलाहांडी, गजपति, गंजाम और सुंदरगढ़ आदि 19 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह भयंकर कालबैशाखी होबार संभव रही है। दृष्टि रखी यह समस्त जिला गुड़िक सतर्क सूचना जहाँकि येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। तबे एथिला बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं आगक नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।